दोस्तों, सोते समय हमें खर्राटे क्यों आते हैं? जब सोते हुए व्यक्ति के नाक से अपेक्षाकृत तेज आवाज निकलती है तो इसे खर्राटे लेना नोरिंग कहते हैं। इसे ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया कहा जाता है, अर्थात नींद में आपकी सांस में अवरोध उत्पन्न होता है। इसके कारणों में नाक से लेकर श्वास नली तक कोई भी कारण हो सकता है। छोटी गर्दन, मोटापा इसके अन्य कारणों में सम्मिलित हैं। कुछ लोगों की तो श्वास नींद में पूरी तरह से अवरोध हो जाती है। यह एक गंभीर अवस्था है और लंबे समय में यह आपके हृदय और मस्तिष्क पर बुरा प्रभाव डालती है। इस अवस्था में नींद पूरी नहीं होती और व्यक्ति को दिन में भी थकान लगती रहती है।